नमस्ते दोस्तों, मैं अवधेश जेबी झटका मशीन से और आज आपके सामने हाजिर हूँ एक नया वीडियो लेकर के। वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। हमारा काम है झटका मशीन बनाना और झटका मशीन हम बनाते हैं। काफ़ी आप लोगों का साथ रहा, आप लोगों का प्यार रहा, आपने काफ़ी हमें आगे भी पहुँचाया। जेबी झटका मशीन ने अभी ये मान के चलिए आप करीब मार्केट में 60% मार्केट कैप्चर किया हुआ है। तो आप लोगों का काफ़ी साथ रहा, आप लोगों के प्यार ने, आप लोगों के विश्वास ने हमें काफ़ी आगे बढ़ाया है। इस वजह से ये जो हमारा चैनल है, इस पे मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से, आज मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप अपनी जेबी झटका मशीन को 2 मिनट में सही कर सकते हो। नई प्रॉब्लमों का नया सॉल्यूशन होता है। ऐसा नहीं है मैं एक ही वीडियो में मैं आपको पूरा सॉल्यूशन बता दूं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं आज आपके सामने एक मशीन रिपेयर करूंगा, उसमें पूरा मैं आपको सॉल्यूशन भी बताऊंगा और प्रॉब्लम भी बताऊंगा। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को पूरा एंड तक देखें। आप झटका मशीन अगर रिपेयरिंग सीखना चाहते हो, काफ़ी उछलता हुआ बिजनेस है, प्रत्येक व्यक्ति की डिमांड है झटका मशीन। हर नई वीडियो में आपको नया सॉल्यूशन बताऊंगा, प्रॉपर सॉल्यूशन होगा, एक्चुअल सॉल्यूशन होगा। ऐसा नहीं है कि ऊपर से बता देते हैं, उसमें कुछ पता चलता है, पूरी वीडियो भी देख ली और उसमें कुछ सेंस भी नहीं निकला उसका। तो ऐसा नहीं है, मैं आपको पूरा सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों देखिए, आज ये एक मशीन आई हुई है और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आखिरकार प्रॉब्लम क्या है और किस तरीके से हम इसकी रिपेयरिंग करेंगे। तो देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं हम कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए, हम देखेंगे इसमें कि प्रॉब्लम क्या है। देखिए, ये मैंने झटका मशीन यहाँ से स्टार्ट करता हूँ और ये देखिए, इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये प्रॉपर झटका नहीं निकाल रही है। मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ एक बार। ये देखिए किस तरीके से आवाज़ कर रही है। मैं माइक थोड़ा पास ले जा रहा हूँ। तो आपने देखा कि ये किस तरीके से प्रॉपर झटका नहीं निकाल रहे, काफ़ी जल्दी इसमें झटका की आवाज़ आ रही है। और ये देखिए, झटका अभी टाइम से नहीं निकाल रही है। देखिए, अब हम करेंगे इसको चेक। किस तरीके से हम चेक करेंगे मैं बता देता हूँ आपको। तो सबसे पहले देखते हैं, देखिए इसमें संभावना क्या बनती है। पहले तो देखा जाता है कि आखिरकार कहाँ से प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए ये जो है, ये जो मॉसफेट लगा, ये सभी प्लेटों में आपको लगा मिल जाएगा। ये 616 स्विचिंग ट्रांजिस्टर है और पहले हम देखेंगे कि इसके नक्के कहीं ना कहीं ढीले हो सकते हैं। अगर ये ढीले होंगे, ये स्विच करता है, ये करंट को आगे बढ़ाता है प्रॉपर तरीके से। अगर ये 3 इसमें जो टांगें लगी हुई हैं, इनमें से अगर एक भी टांग ढीली होगी, लूज होगी, तो ये इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाती है। अभी हम इसको करके देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने इसमें मैंने आपको बताया था कि 616 या तो इसका जो है पॉइंट इसके लूज होंगे या फिर इसके भी लूज हो सकते हैं। देखिए ये जो ट्रांजिस्टर है, इसके भी लूज हो सकते हैं। तो हमने देखा कि ना तो इसका लूज था पॉइंट और ना ही इसका लूज था इसका कंडेंसर का पॉइंट लूज था। तो कंडेंसर का पॉइंट लूज होने पर भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। देखिए, जैसे ही मैंने कंडेंसर का जो पॉइंट है वो टाइट कर दिया है, तो इसके बाद देखिए मशीन प्रॉपर काम करने लगी है। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप रिपेयरिंग सीखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके जो भी प्रॉब्लम आ रही है आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं आपको बताऊंगा और जहां तक है वहां तक नई वीडियो भी बनाऊंगा। धन्यवाद।